यार हमारी गैरत इतनी मर चुकी है कि हम ना सड़कों पे निकल रहे हैं। हमारे मुसलमानों को इंडिया में कितना ज़लीलो ख्वार किया जा रहा है। यार आप कुछ नहीं कर सकते तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। और आग एक और बात है कि उनके हिंदू यहाँ पे नहीं रहते, हम तो उनको कुछ नहीं कहते। अगर हम भी उनको कुछ कहते तो आज ये हमारे मुसलमानों के साथ नहीं हो रहा होता। मैं लिख के देता हूँ कि अगर हम भी आज के बाद भी उनसे ये सलूक करें, उनको मारें पीटें, उनके साथ भी गलत रवैये से बात करें तो तब ये बात बनेगी, वरना ये कभी नहीं सुधरेंगे। उनकी वीडियो भी हम इन ऐसे बना के सेंड करें कि आपके यहाँ पे जो हिंदू हैं उनके साथ ये हो रहा है, आप हमारे मुसलमानों के साथ कर रहे हैं। तो प्लीज़ यार इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। अगर आप एक इंडियन को, एक हिंदू को यहाँ पे ज़लील करेंगे, एक वीडियो बनाएंगे तो काश कि वो सुधर जाएं। गलत नहीं है, आपको गलत लग रहा है तो ना करें वीडियो शेयर। अगर आप मुसलमान हैं तो ज़रूर करेंगे, मेरा ईमान है। तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। ओके, अस्सलाम वालेकुम।